अगर आप न्यूज़ डॉक से पैसे कमाना चाहते हो तो देखते रहिए वीडियो। मैं आपको बताऊंगा कि आप न्यूज़ डॉक से कैसे पैसे कमा सकते हो, ये हैक होता है कि नहीं, और आप इससे कितने दिनों में पैसे कमा सकोगे। तो आज सारी आपकी दुविधाएं मैं पूरी तरीके से दूर करने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मैं अमन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ हमारे चैनल एजे ट्रिक पे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, न्यूज़ डॉक को मैंने आज ही इंस्टॉल किया हूँ। मैं पहले इसे यूज़ करता था, जब नया नया आया था। अभी इसे यूज नहीं करता हूँ, तो आपको दिखाने के लिए इसे मैंने इंस्टॉल किया है अपने मोबाइल पे। तो सबसे पहले मेरे पास 100 सिक्के और 87.98 रुपये है, ठीक है। तो चलिए एक आध हम इसे व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं। जैसे कि हमने ऐप को व्हाट्सएप पे शेयर किया अपने एक दोस्त को, 50 सिक्के मिलेंगे हमको, ठीक है। ये देखिए सेंड होने वाला है। हो जाओ, चलो छोड़ो, ये होता रहेगा सेंड। तो सबसे पहले दोस्तों देखिए क्या लिखा है। हाय, मैंने आपको 50 रुपये पेटीएम कैश भेजा है, वह पाने में सिर्फ 15 सेकेंड क्यों ना ले। अब कौन ऐसा होगा जो इस पर क्लिक नहीं करेगा, आप मुझे बताओ। 15 सेकेंड में 50 रुपये पेटीएम पाने के लिए, पेटीएम कैश पाने के लिए। और क्या न्यूज़ डॉक सच में 50 रुपये देता है? नहीं देता ना। चलिए हम किस क्लिक कर देते हैं। ये देखिए, अब चल हम 50 पाने के लिए इसमें क्लिक कर देते हैं। अब ये क्या, अब ये इंस्टॉल कर मांगेगा हमसे। अब इसको चलो बैक करेंगे। ये देखिए फिर एक ऐड आया, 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 फिर एक ऐड आया। ये आता ही रहेगा ये, इसको जब तक हम इस तरह से कट ना करें। तो आप सोचो, एक विज्ञापन का औसतन इतना फिक्स तो नहीं है, लेकिन अनुमानित 50 पैसे मिलते हैं एक ऐड का देखने का। वो हमको दिन में हज़ारों ऐड दिखाते हैं। और ये देखिए आदमी को बहका भी रहा है। 50 रुपये पेटीएम कैश भेजा है, 15 सेकेंड लगेगा। अरे भैया, वो एक महीने में इसको नहीं निकाल सकेगा, 15 सेकेंड की क्यों बात है। और हम इसे शेयर कर देते हैं 50 सिक्के पाने के लिए, यानी 20 पैसे पाने के लिए। और हमारे दोस्त लोग इसे इंस्टॉल करके इस तरीके से हम गलत चीज़ को एक दूसरे से शेयर कर रहे हैं। दोस्तों, मैंने अभी तक जब ये न्यूज़ डॉक आया था तो मैं इसे 10 लोगों को शेयर कर चुका था, लेकिन इसमें से 5 लोगों का ही पूरा दिखाया और 5 लोगों का मुझे पता ही नहीं चला। और इसलिए मैं इसे बीच में बंद करके इसको यूज करना बंद कर दिया था। दोस्तों को आमंत्रित करें तो जीते इतना, ये करे तो होगा ये। चलो इसको हम शेयर करते हैं, 1 मिनट। व्हाट्सएप पे शेयर, ये देखिए फिर से एक बार शेयर करते हैं। ये हुआ शेयर। ये न्यूज़ डॉक आपको 550 रुपये पेटीएम कैश देते हैं, इसे जल्दी से प्राप्त करें। अब ये क्या बात हुई है बताओ, कुछ बात बन रही है इसे। चलो हम इसको क्लिक भी कर दिए, कुछ हुआ? फिर से वही तो आ रहा है। ये देखिए फिर ऐड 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 ऐड। ये हमको ऐड दिखा के हज़ारों रुपये कमाते हैं और एक महीने घुमा के 200 रुपये देते हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप सिंपल आदमी हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 10 लोगों को शेयर करोगे तो उसके लिए भी आपको 10-15 दिन लग जाएंगे। और 10 लोगों को शेयर करने के बाद भी आप जितने लोगों को शेयर करोगे उनमें से सभी का नहीं बताएगा, सिर्फ 5 या 6 का ही आएगा। और लोगों का शेयर करोगे वो बताता नहीं है, ये ठीक है। तो आप इससे कमाओगे तो लगभग आपको 1 महीना 45 दिन लग ही जाएंगे अगर आप नॉर्मल यूजर हो। तो मैं बोलता हूँ 200 क्लिक 45 दिन आप क्यों खपाओगे। 45 दिन में आपको 45,000 ऐड दिखा के 20,000 रुपये 10,000 रुपये कमाएगा और आपको 200 रुपये देगा, वो भी 15 दिन पेंडिंग करने के बाद। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये पूरी तरीके से ऐड से भरा हुआ है, ये हमको बेवकूफ़ बनाता है। आप ही देखो 15 सेकेंड में 50 रुपये पेटीएम ने दिया है आपको, 450 रुपये। इस टाइप के हम शेयर करते हैं तो हमारे दोस्तों को ये विज्ञापन देता है, और ये पूरी तरीके से गलत है क्योंकि ऐसा होता ही नहीं है। वो क्लिक करेगा लिंक पे तो क्या 50 मिल जाएगा, 450 रुपये उसे मिल जाएगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो इसे तो मैं अभी अनइंस्टॉल करने वाला हूँ, आपको दिखाने के लिए मैं इसको ओपन किया था। मेरी राय से अगर आप इसे यूज करोगे तो आपको 1 महीने 45 दिनों के बाद ही पैसा मिलेगा। और पैसा को जब आप कैश आउट की सीमा बदल गए 200 रुपये होगा तभी नहीं मिलेगा, और उसके बाद ही 15 दिन पेंडिंग के बाद पैसा आता है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों, अगर आप जल्दी पैसा कमाना चाहते हो तो इस ऐप से
आप रिश्ता तोड़ दो। मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊंगा आपके लिए कौन से ऐप बेटर है, किस ऐप से आप अच्छे पैसे कमा सकोगे और कौन सा ऐप जल्दी से जल्दी पैसा देता है, कौन सा ऐप बढ़िया है। ये मैं पूरी तरीके से जानकारी लेके आपको बहुत ही अच्छे ऐप के बारे में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। और हाँ, बहुत से लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो कर रहे हैं लेकिन बेल आइकन को नहीं दबा रहे हैं, जिनसे मेरा वीडियो उन तक पहुंच नहीं पा रहा है। तो आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाना। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। और आप अगर आपके फ्रेंड न्यूज़ टॉक के चक्कर में पड़ रहे हैं तो उनको भी शेयर करके बताइए कि ये बहुत गलत है, बिल्कुल गलत है दोस्त। और हैक होने की बात है तो ये हैक होता नहीं है। अगर कोई भी कंपनी हैक हो तो अपना कंपनी उसका बंद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हैक सिर्फ अफवाह है और जो लोग फैला रहे हैं वो बहुत गलत कर रहे हैं। हैक ये हो ही नहीं सकता। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद और बने रहिए हमारे चैनल के साथ।